नंबर 1, ब्लोफिश मछली में इतना जहर होता है कि यह 30 लोगों की जान ले सकती है। नंबर 2, आपको जानकर हैरानी होगी, ब्लू व्हेल डेली 3 टन खाना खाती है, लेकिन आश्चर्य की बात यह है वह 6 महीने तक बिना खाए भी रह सकती है। नंबर 3, हॉलर नाम के बंदर की चीख 5 किलोमीटर तक सुनाई जा सकती है। नंबर 4, संसार की सबसे तेज उड़ने वाली पक्षी बाज है, जो 180 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ सकती है। जब यह डाइव लगती है तब इसकी गति 360 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। नंबर 5, दुनिया में फ्लेमिंगो एकमात्र ऐसा पक्षी है जो गर्म पानी पी सकता है।